क्योंकि लड़कियां बहुत तमीज से चीखती हैं। हाँ? नहीं, कुछ तो चीखती नहीं, वापस अंदर ले जाती हैं, ये रोक लेती हैं, कुछ पावर्स होती हैं इनमें यार। लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती मैंने क्या हो गया, मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई चीख रोकने से। और वो इसमें भी एम्बैरेस होती है, सॉरी, ओह गॉड। और ये हम लौंडों को चीखते देख लो, हम आदमियों को। हमारी चीख नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखा कभी किसी अंकल को? हरिओम माता रानी रक्षा करे।